अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू कादरी स्पोर्ट्स। ये देखें जी, हमारे पास बैट आई चीमा स्पोर्ट्स का जो भाई बारकों से लेके आए हमारे पास। तो भाई ने बोला जी इसका वेट भी ज़्यादा और इसको न्यू लुक देनी है आपने साकी पावर एडिशन में वाइट कलर में। तो आइए बैट का काम करते हैं, वीडियो में हमारे साथ रहिएगा। अगर आप भी किसी बाइक के बैट का मसला है, वेट का मसला है, फ्रंट साइड ख़राब है, बॉटम ख़राब, किसी भी किस्म का मसला है तो कादरी स्पोर्ट्स पे आएँ, अपनी मर्ज़ी का काम करवाएँ। इंशाल्लाह आपको बेहतरीन और मुनासिब रेट पे इंशाल्लाह काम करके देंगे और फुल फिनिशिंग में, क्वालिटी में काम करके देंगे। किसी भी किस्म का बैट ख़राब हो तो अल्हम्दुलिल्लाह रिपेयर करके देंगे। अल्लाह का शुक्र है पूरे पाकिस्तान से रिपेयरिंग आती है। अच्छा काम करवाने के लिए हमारे साथ रब्ता करें। तो ये देखें जी, अभी बैट का काम कर रहे हैं। पहले हमने इसकी सफाई की, ऊपर से आप बिल्कुल साफ़ कर दिया, उसके बाद इसको कलर किया वाइट कलर, उसके बाद हम इसको स्टिकर लगा रहे हैं। स्टिकर मुकम्मल लगा के देंगे आपको, पावर एडिशन के जो भी साकी के मुकम्मल स्टिकर बने हुए इंशाल्लाह पूरे लगा के देंगे। तो बेड किसी भी किस्म का होगा तो इंशाल्लाह आपको रिपेयर करके देंगे। तो ये देखिए अब स्टिकर की तैयारी और स्टिकर लगा रहे हैं मुकम्मल, आपको एंड में बेड पूरा दिखाते हैं। तो काम अच्छा करवाने के लिए हमारे साथ रब्ता करें। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर फॉलो लाजमी करना भाइयों ने, और कमेंट में बताना जी कैसा काम लगा है आपको। ये देखें जी, बैट मुकम्मल हो चुका है और बैट की फिनिशिंग आपने बतानी है कैसी लगी है, काम अच्छा किया है हमने या नहीं किया। तो और किसी भी किस्म का बैट है तो हमारे साथ रब्ता करें। शुक्रिया।